सकते हैं हमने अमेज़ोन से क्या ऑर्डर किया है, तो इसको खोलते हैं फटाफट से एंड बताते हैं पूरा आपको इस वीडियो में। तो गाइस देख सकते हैं डब्बा इसका इतना बड़ा एंड मिला हमको इसके अंदर सिर्फ इतना सा। तो ये है डेल का वायरलेस कीबोर्ड एंड माउस, जो कि पूरा वायरलेस है एंड इसको हमने ऑर्डर किया है 1400 रुपीज़, जो कि इसकी MRP प्राइस है 2499 रुपीज़ एंड ये है मेड इन चाइना, ओ मैन्युफैक्चर रेट है। एंड अभी इसको खोलते हैं। तो गाइस देख सकते हैं कुछ इस तरह का इसको देखने को मिलेगा एंड इसमें मिलेगा एक माउस, एक कीबोर्ड एंड एक इस तरह का जो है USB टाइप। इसको हम जो है लगाना पड़ेगा, किसमें लगाते हैं उसका नाम भूल गया, सॉरी। एंड और क्या क्या है इसके अंदर, इसमें मिलते हैं हमारे को 3 सेल एंड और ज्ञान की बातें, और बॉक्स के अंदर कुछ भी नहीं है। तो इसको रखते हैं साइड में एंड अब इसको सेल डाल के ऑन करके सेट करके आपको बताते हैं कि कैसा इसका क्वालिटी है। एक्चुअली ये जो मॉडल है ऑलमोस्ट 3 ईयर्स से यूज़ कर रहा हूँ, कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन अभी थोड़े बहुत बटन में जो अटक रहा है, इसके वजह से हमने परचेज़ किया है नया डेल का वायरलेस सेम मॉडल। जो कि पुराना मॉडल है वो भी आपको बताने वाला हूँ, उससे पहले जल्दी से सेट करके हम आपको बता देते हैं। ये हमारा पुराना वाला है एंड ये हमने परचेज़ किया नया। तो इसको अभी रिमूव करते हैं, क्योंकि इसमें कहीं कहीं पे जो है अटक जाता है। तो फिर भी चल तो रहा है, लेकिन 2 बार कभी कभी प्रेस करके तो चलता है, क्योंकि हमने बहुत यूज़ कर लिया इसको। एंड अब इसको रखते हैं साइड में एंड माउस को भी रखते हैं। हालांकि माउस में कोई दिक्कत अभी तक नहीं आई है। तो इसमें अभी सेल वगैरह नीचे की तरफ हमने डाल दिए है, जो कि यहाँ पे आते हैं सेल। एंड उसके बाद में माउस में भी हमने जो है यहाँ पे सेल डाल दिए हैं, जो कि एक बड़ा वाला सेल जो इसमें लगता है, छोटे वाले पेंसिल सेल जो है इसमें लगता है। अब हम जो है ये वाला जो डालते हैं इसके पीछे। तो इसके पीछे पहले से ये है पुराना वाला, इसको निकाल के साइड में रख देते हैं एंड ये है नया वाला। तो इसको हम जो है USB क्या बोलते हैं इसको, हमने डाल दिया है। ये पुराना वाला ले लेते हैं बाहर। अब यहाँ पे देख सकते हैं सेट हो गया है, शायद ऑन नहीं हुआ है, क्या बात है, शायद सेल तो रॉन्ग नहीं हुआ है। ये तो काम कर रहा है। ठीक है, मैं इसको भी सेट करता हूँ, शायद माउस में कुछ दिक्कत हो। मैंने इसका जो सेल है उल्टा डाल दिया था एंड अब इसको ऑन कर लिया है एंड देख सकते हैं यहाँ पे ये प्रॉपर तरीके से जो है काम कर रहा है। आप देख सकते हैं माउस से एकदम बढ़िया तरीके से काम कर रहा है एंड कीबोर्ड भी एकदम शानदार तरीके से जो है काम कर रहा है। तो आई होप आपको ज़रूर पसंद आए। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर कमेंट प्लीज़, चैनल को सब्सक्राइब कर दिए। एक बार इसकी क्वालिटी देख लीजिए, एकदम प्रीमियम इसकी फिनिशिंग, मैट फिनिश देखने को मिलती है, आप देख सकते हैं।